हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोताहर और आप देख रहे हो टेक्निकल यूट्यूब चैनल को। तो फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक MI Note 8 सेट है। तो इसमें प्रॉब्लम जो है वो पावर ऑन नहीं हो रहा है। तो आप लोग देख रहे हैं पावर ऑन कर रहे हैं लेकिन पावर ऑन नहीं हो रहा है। इसका प्रॉब्लम जो है वो बैटरी रिप्लेसमेंट करना होगा, क्योंकि ये बैटरी पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। आप लोग देख रहे हैं ऑन कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर लाइट जल रहा है लेकिन फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। तो आप लोगों को मैं बैटरी रिप्लेसमेंट करके फ़ोन को ऑन करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए बिना स्किप के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तुरंत वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरे टेक्निकल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, क्योंकि मैं हर तरीके से इससे वीडियो आपके लिए ले लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।